आप सभी को मेरा प्रेम भरा नमस्कार। मैं तारावती सैनी नीरज जयपुर से, मैं अपनी कविताएं आप सभी के समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत भी करती हूं। तो मेरी कविता का शीर्षक है मैं लौटना चाहती हूं। मैं लौटना चाहती हूं उन जड़ों की ओर, मैं लौटना चाहती हूँ उन जड़ों की ओर जिनसे मैं बनी हूँ। मैं लौटना चाहती हूँ उन जड़ों की ओर जिनसे मैं बनी हूँ। मैं लौटना चाहती हूँ उस माटी की ओर, मैं लौटना चाहती हूँ उस माटी की ओर जिससे मेरा अस्तित्व बना है, जिससे मेरा अस्तित्व बना है। मैं लौटना चाहती हूँ, मैं लौटना चाहती हूँ अपनी रीति रिवाज, अपनी संस्कृति की ओर। मैं लौटना चाहती हूँ अपनी रीति रिवाज, अपनी संस्कृति की ओर जिनसे मैंने आदर भाव सीखा है, जिनसे मैंने आदर भाव सीखा है। मैं लौटना चाहती हूँ उन तालाब नदियों की ओर, मैं लौटना चाहती हूँ उन तालाब नदियों की ओर जिन्होंने मुझे एक लय में बहना सिखाया है, जिन्होंने मुझे एक लय में बहना सिखाया है। मैं लौटना चाहती हूँ उस बोली की ओर, मैं लौटना चाहती हूँ उस बोली की ओर जिसने मुझ में बोए हैं बीज अपनत्व के, जिसने मुझ में बोए हैं बीज अपनत्व के जिनसे मैं बन सकूँ एक प्रेम भरा वृक्ष, जिनसे मैं बन सकूँ एक प्रेम भरा वृक्ष। मैं लौटना चाहती हूँ उन कच्चे आंगनों की ओर, मैं लौटना चाहती हूँ उन कच्चे आंगनों की ओर जिनमें उड़ती धूल से, जिनमें उड़ती धूल से मुझे सुख मिलता है, जिनमें उड़ती धूल से मुझे सुख मिलता है। मैं लौटना चाहती हूँ उन वृक्षों की ओर, मैं लौटना चाहती हूँ उन वृक्षों की ओर जिन्होंने मुझे धैर्य रखना सिखाया है, जिन्होंने मुझे धैर्य रखना बताया है। मैं लौटना चाहती हूँ, मैं लौटना चाहती हूँ उस भोर के तारे की ओर, उस भोर के तारे की ओर जो प्रतीक है प्रेम और सौंदर्य का, जो प्रतीक है प्रेम और सौंदर्य का। मैं लौटना चाहती हूँ, मैं लौटना चाहती हूँ अपनी ओर, मैं लौटना चाहती हूँ अपनी ओर, मैं लौटना चाहती हूँ खुद की ओर, मैं लौटना चाहती हूँ अपनी आत्मा की ओर, मैं लौटना चाहती हूँ अपनी आत्मा की ओर जिससे अंततः मैं तृप्त हो सकूँ, जिससे अंततः मैं तृप्त हो सकूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है मैं स्त्री हूँ। मैं स्त्री हूँ, नहीं आता मुझे बिखेरना, नहीं आता मुझे बिखेरना, आता है तो सिर्फ समेटना। नहीं आता मुझे बिखेरना, आता है तो सिर्फ समेटना, बागों से फूल समेटना, बागों से फूल समेटना, खेतों से फसल समेटना, बागों से फूल समेटना, खेतों से फसल समेटना, फसल से खरपतवार समेटना, फसल से खरपतवार समेटना, बागानों से चाय की पत्तियां समेटना, बागानों से चाय की पत्तियां समेटना, बबूल के पेड़ के नीचे से सूल समेटना, बबूल के पेड़ के नीचे से सूल समेटना, करील के कांटों भरे पेड़ से फल समेटना, करील के कांटों भरे पेड़ से फल समेटना। मुझे आता है, मुझे आता है घर का करकट कजूरा समेटना, मुझे आता है घर का करकट कजूरा समेटना, घर के जाल माकरे समेटना, बातें समेटना, इच्छाओं को समेटना, बातें समेटना, इच्छाओं को समेटना, सपनों को समेटना, दुख समेटना, सपनों को समेटना, दुख समेटना, आंसुओं को समेटना, तेज आवाज़ों को समेटना, आंसुओं को समेटना, तेज आवाज़ों को समेटना,
झूठ सच सब समेटना आता है मुझे, झूठ सच सब समेटना आता है मुझे, मैं स्त्री हूँ नहीं आता मुझे बिखेरना, मैं स्त्री हूँ नहीं आता मुझे बिखेरना, आता है तो सिर्फ समेटना, आता है तो सिर्फ समेटना। बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरी अगली कविता का शीर्षक है रिक्तताएं। रिक्तताएं किसके जीवन में नहीं होती, रिक्तताएं किसके जीवन में नहीं होती, हर किसी के जीवन में होती हैं। रिक्तताएं किसके जीवन में नहीं होती, हर किसी के जीवन में होती हैं। किसी के जीवन में सीधी लकीरों सी, किसी के जीवन में सीधी लकीरों सी, किसी की टेढ़ी मेढ़ी पहाड़ियों सी, किसी की टेढ़ी मेढ़ी पहाड़ियों सी, किसी की सघन जंगल सी, किसी की सघन जंगल सी, जिसमें सूरज भी अपने पैर नहीं पटक सकता, जिसमें सूरज भी अपने पैर नहीं पटक सकता। किसी के जीवन में खुली सपाट सी, रिक्तताएं किसी के जीवन में खुली सपाट सी, पर क्या इन सब रिक्तताओं को भरा नहीं जा सकता, पर क्या इन सब रिक्तताओं को भरा नहीं जा सकता। उस सागर की भांति क्या पूर्ण नहीं किया जा सकता, एक चौकोर तालाब की भांति क्या भरा नहीं जा सकता, उस सागर की भांति क्या पूर्ण नहीं किया जा सकता। समेटना तेज आवाजों को समेटना, आंसुओं को समेटना, तेज आवाजों को समेटना, झूठ सच सब समेटना आता है मुझे, झूठ सच सब समेटना आता है मुझे, मैं स्त्री हूँ नहीं आता मुझे बिखेरना, मैं स्त्री हूँ नहीं आता मुझे बिखेरना, आता है तो सिर्फ समेटना, आता है तो सिर्फ समेटना। बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरी अगली कविता का शीर्षक है रिक्तताएं। रिक्तताएं किसके जीवन में नहीं होती, रिक्तताएं किसके जीवन में नहीं होती, हर किसी के जीवन में होती हैं। रिक्तताएं किसके जीवन में नहीं होती, हर किसी के जीवन में होती हैं। किसी के जीवन में सीधी लकीरों सी, किसी के जीवन में सीधी लकीरों सी, किसी की टेढ़ी मेढ़ी पहाड़ियों सी, किसी की टेढ़ी मेढ़ी पहाड़ियों सी, किसी की सघन जंगल सी, किसी की सघन जंगल सी, जिसमें सूरज भी अपने पैर नहीं पटक सकता, जिसमें सूरज भी अपने पैर नहीं पटक सकता। किसी के जीवन में खुली सपाट सी, रिक्तताएं किसी के जीवन में खुली सपाट सी, पर क्या इन सब रिक्तताओं को भरा नहीं जा सकता, पर क्या इन सब रिक्तताओं को भरा नहीं जा सकता। उस सागर की भांति क्या पूर्ण नहीं किया जा सकता, एक चौकोर तालाब की भांति क्या भरा नहीं जा सकता, उस सागर की भांति क्या पूर्ण नहीं किया जा सकता, एक चौकोर तालाब की भांति, एक गोल कुएं की भांति, रिक्तताओं को भरा जा सकता है, रिक्तताओं को भरा जा सकता है, प्रेम की एक बूंद से, प्रेम की एक बूंद से, लेकिन हम लिए फिरते हैं, लेकिन हम लिए फिरते हैं अपने जीवन में बहुत सारी रिक्तताएं, लेकिन हम लिए फिरते हैं अपने जीवन में बहुत सारी रिक्तताएं। बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी अगली कविता का शीर्षक है काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं, काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं, हो जाए कोई जादू टोना, काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाए कोई जादू टोना, मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं, बो दे मेरी कलम, बो दे मेरी कलम शब्दों के रूप में, बो दे मेरी कलम शब्दों के रूप में, मिट्टी में कुछ ऐसे बीज, मिट्टी में कुछ ऐसे बीज जो प्रेम का विशाल वृक्ष बन जाएं, जो प्रेम का विशाल वृक्ष बन जाएं,
जिनकी शाखाओं पर खिल जाएं, जिनकी शाखाओं पर खिल जाएं, हंसी खुशी के अनेकों रंग बिरंगे फूल, हंसी खुशी के अनेकों रंग बिरंगे फूल, जिनकी कोपलों में हो सलीलापन, जिनकी कोपलों में हो सलीलापन, काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं, काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं, हो जाए कोई जादू टोना, काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं, लिख दे मेरी कलम कोई ऐसा उजाला, लिख दे मेरी कलम कोई ऐसा उजाला, जिससे जग में जग जाएं मानवता के जुगनू, जिससे जग में जग जाएं मानवता के जुगनू, जिसकी रोशनी में हम दे सकें, जिसकी रोशनी में हम दे सकें हमारी आने वाली पीढ़ियों को संस्कार, जिसकी रोशनी में हम दे सकें हमारी आने वाली पीढ़ियों को संस्कार, और सौंप सकें उनको हमारी धरोहर, और सौंप सकें उनको हमारी धरोहर, और मानवता के बीच खड़ी हर नफ़रत की दीवार ढह जाए, और मानवता के बीच खड़ी नफ़रत की हर दीवार ढह जाए, बिखर जाए एक आभा, बिखर जाए एक आभा इस छोर से उस छोर तक, इस छोर से उस छोर तक, रोशन हो जाए ये तल से आकाश, रोशन हो जाए ये तल से आकाश, जिससे ना रहे कहीं भी अंधेरा, जिससे ना रहे कहीं भी अंधेरा, काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं, काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं, हो जाए कोई जादू टोना, काश मेरी कलम से लिखी बातें सच हो जाएं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत